सब्सक्राइब कीजिए हेल्थ टच चैनल को और बेल आइकन को दबाइए आयुर्वेदिक औषधियाँ और जड़ी बूटियों के बारे में सभी जानकारी पाने के लिए। इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक और शेयर ज़रूर करें। नमस्कार दोस्तों, हेल्थ टच में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज की जो औषधि है वो है लवंगादी वटी और आज हम आपको इसके बारे में पूरी जानकारी देंगे। जैसा कि आप इसमें देख सकते हैं, इसमें लिखा हुआ है सूखी खांसी में लाभकारी है, लेकिन ये शॉर्ट में लिखा होता है। हम आपको इसके बारे में विस्तार से बताएंगे कितनी टैबलेट का ये पैकिंग आता है, क्या इसका प्राइस है, क्या इसका कंपोजिशन है, किन किन रोगों में आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो चलिए सबसे पहले देख लेते हैं इसके कंपोजिशन के बारे में, उसके बारे में जानेंगे। उससे पहले मैं आपको बता दूं, इसका जो पैकिंग ये आता है ये 10 ग्राम की पैकिंग में आता है और इसका अभी का जो रेट है वो 65 रुपये है, जो समय के अनुसार कम या ज़्यादा हो सकता है। तो चलिए जान लेते हैं इसके कंपोजिशन के बारे में। दोस्तों, इसमें जो औषधियाँ मिक्स होती हैं इसको बनाने के लिए, उसमें है लौंग 8 तोला, बहड़ा का छिलका 4 तोला, पीपल 4 तोला, शक्कर तिगार 3 तोला, काकड़ा सिंगी 2 तोला, अनार का सूखा छिलका 1 तोला, दालचीनी 2 तोला, खैरसार या इसमें जो है कत्था इसमें मिक्स होता है 10 तोला, सतमुलैटी जिसे रबसूस के नाम से जानते हैं 20 तोला, मुनक्खा 10 तोला, आक के फूल 5 तोला, नौशादर 2 तोला, कपूर 1 तोला और सुहागे की खील 1 तोला। इन सब औषधियों के मिश्रण से इसको बनाया जाता है। इसमें अगर इसका बनाने का तरीका देखें तो इसमें सबसे पहले मुनक्खा और आक के फूल को जो है कूट करके, जो उसका 4 गुना जल होता है उसमें इसको पकाया जाता है। पकाने के बाद जब इसका 1/4 जल शेष रह जाता है, तब उसको उतार करके बाकी जो औषधियाँ होती हैं उसमें मिक्स करके इसकी जो है बराबर मटर के बराबर जो गोलियाँ होती हैं उससे इस तरीके की गोलियाँ बना ली जाती है। ये लवंगादी वटी तैयार हो चुकी है। अगर बात करें इसके गुणों के बारे में तो दोस्तों, खांसी की बहुत ही बेहतरीन औषधि है। इसका प्रयोग करते समय अगर आपकी छाती पर मलगम है तो वो बिल्कुल उससे साफ़ हो जाएगा। जैसे कुछ लोगों को होता है कि लगता तो है कि छाती पर मलगम जमा हुआ है, लेकिन वो ना तो खकारने से बाहर निकलता है ना खांसी के दौरान बाहर निकलता है। तो ऐसी स्थिति में अगर आप इसका प्रयोग करते हैं तो ये आपके छाती पर जमे हुए मलगम को बाहर निकालता है। पुरानी से पुरानी जो ठसी हुई खांसी होती है उसमें भी इसका बहुत अच्छा प्रयोग है और ये खांसी को तुरंत लाभ देता है। खांसी को जड़ से ख़त्म करने के लिए आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। इसके अलावा देर तक खांसने से जो है सीने में एक दर्द होने लगता है, या सीने में पूरा पेट पक सी जाता है, या फिर उसमें बहुत ही चुभन सी होने लगती है, ऐसी स्थिति में भी आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। इसके अलावा जो कफ होता है वो पीले कलर का निकलता है, कफ काफ़ी जमा हुआ होता है, तो ऐसी स्थिति में भी आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। इसके जो ये टैबलेट आती हैं इसमें इसको मुंह में डाल करके 2-2 टैबलेट इसमें रख करके चूसने से कफ जो है पिघल कर निकल जाता है और श्वास नली जो होती है वह साफ़ हो जाती है और आपको अच्छा महसूस होता है। खांसी भी इसके अगर आप इसकी टैबलेट को तुरंत चूसते हैं तो खांसी में तुरंत लाभ करती है। ये खांसी के लिए बहुत ही अच्छी और ये उपयोगी दवा है। इसके अलावा एक लवंगादी वटी दूसरी तरह की भी आती है, जिसमें लौंग, काली मिर्च और बेड़े के जो फल होते हैं उसका छिलका उसमें मिलाया जाता है और कत्था, इन सबको बराबर मात्रा में मिला करके उसे कपड़ छान चूर्ण करके बबूल की छाल के क्वाथ के साथ इसको घोटकर इसकी गोलियां बनाई जाती हैं। ये दूसरी तरह की लवंगादी वटी होती है। उसके भी गुण सेम से ही होते हैं, लेकिन उसमें कुछ औषधियाँ जो है अलग अलग इसमें डाली होती हैं। तो दोनों ही औषधि अच्छी है। जो ये आप देख रहे हैं बैद्यनाथ कंपनी की जो आती है, इसकी जो औषधि हैं ये मैंने पहले जो शुरुआत में बताई है वो ये वाली है पहली, और इसका एक दूसरा आता है जिसमें कुछ दवाइयाँ कम होती हैं। तो ये थी जानकारी लवंगादी वटी के बारे में। अगर आप इसको लेने की विधि के बारे में जानें तो एक एक टैबलेट इसको दिन में जो है 5, 6, 7 बार या इससे ज़्यादा बार भी ले सकते हैं, या आप अपने चिकित्सक की सलाह के अनुसार भी आप इसको ले सकते हैं। इसको मुंह में रख कर के चूसना होता है। ऊपर से अगर आप गर्म पानी पीते हैं तो आपको ज़्यादा
अच्छा लाभ मिलेगा। तो ये थी जानकारी लवंगादी वटी के बारे में। जानकारी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। आज की इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद है आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। इस वीडियो के संबंध में अगर आपका कोई भी सवाल या सुझाव है तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। अगर आपको जानकारी अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम ऐसी और भी अच्छी जानकारी आपको देते रहेंगे। मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए हंसते रहिए, हंसाते रहिए और अपनी सेहत का ख्याल रखिए। धन्यवाद।